सब्सक्राइब करें डॉक्टर मासूम करीम चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट के लिए। हेलो व्यूअर, माई सेल्फ डॉक्टर मासूम करीम, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में बताएंगे कि आप होम्योपैथी फास्टेड किट कैसे बना सकते हैं। अगर आप डॉक्टर हैं तो आप एक्यूट कंडीशन में कौन सी मेडिसिन सबसे ज़्यादा यूज करते हैं, सबसे ज़्यादा यूजफुल है, कौन सी मेडिसिन हम सबसे ज़्यादा यूज करते हैं एक्यूट कंडीशन में, या आप अगर चाहते हैं तो इस मेडिसिन को फास्टेड किट के तौर पर आप घर में रख सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे काम करते हैं, बहुत ही अच्छे इफेक्टिव मेडिसिन के बारे में आज आपको बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मेरे जो ना इस तरह की हेल्थ रिलेटेड और नॉलेजेबल वीडियो डालते रहते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे घर में अगर 5-7 लोग रहते हैं, जॉइंट फैमिली है, तो कभी ना कभी जो है किसी को सर दर्द, बुखार, पेट दर्द या वॉमिटिंग की समस्या होता ही है। तो उस हालत में हम डॉक्टर के पास जाते हैं। तो डॉक्टर जो है कौन सी मेडिसिन यूज करते हैं, या आप डॉक्टर हैं तो कौन सी मेडिसिन देते हैं, तो इस वीडियो को आप जरूर अंत तक देखिए, आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम शुरू करते हैं सर से लेके। दोस्तों, सर दर्द जो होता है, अचानक से जो सर दर्द होता है, उसके लिए जब भी हमारे पास कोई पेशेंट आते हैं तो सर दर्द के लिए जो आप मेडिसिन देते हैं, जो सर दर्द के लिए आप डॉक्टर हैं तो आप जो मेडिसिन देते हैं वो है बेलेडोना। दोस्तों, बेलेडोना जो है ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सर दर्द के लिए। सर दर्द को तुरंत से ठीक करने के लिए बेलेडोना जो है ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही अच्छे काम करते हैं। दोस्तों, आप 30 पोटेंसी में लीजिए, दिन में 4-4 बार लीजिए, तो बूंद करके बहुत ही अच्छे काम करते हैं। दोस्तों, सर दर्द को बिल्कुल ठीक कर देगा। दोस्तों, आप बात करते हैं फीवर। अचानक से जो फीवर आ जाता है, जो बुखार होता है, तो उसको ठीक करने के लिए जो मेडिसिन हम यूज करते हैं, जो देते हैं, वो है एक्यूट कंडीशन के लिए देते हैं हम एकोनाइट। एकोनाइट बहुत ही अच्छे काम करते हैं। साथों साथ तो आपके पास बिल्कुल बेलेडोना है, क्योंकि बेलेडोना वो तो है आपके पास फास्टेड किट में, तो आप बेलेडोना को दीजिए, एकोनाइट और बेलेडोना लीजिए। आप जो है तुरंत से जो है आप जो फीवर आपको आया है वो बिल्कुल जो दोस्तों ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आप बात करते हैं जो अचानक से जो इंडाइजेशन के कारण, गैस एसिडिटी के कारण जो हमारे पेट में जो दर्द शुरू हो जाता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उसके लिए हम कौन सी मेडिसिन देते हैं। दोस्तों, उसके लिए जो है नक्स भूमिका जो है बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर जो है गैस एसिडिटी इंडाइजेशन के कारण अगर पेट में ज़्यादा दर्द हो तो नक्स भूमिका बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। साथों साथ आप जो है मैकफोस की जो है 6x में 4-4 गोली दीजिए, दिन में 4 बार करके। अगर बड़े हैं तो 4-4 बार दीजिए, 4-4 गोली भुने पानी के साथ। बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। साथों साथ आप नक्स भूमिका को रखिए, ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, तो दोस्तों, आप बात करते हैं जो अचानक से जो हमारे वॉमिटिंग का शुरू हो जाता है, या जो है उल्टी होना शुरू हो जाता है, जब भी हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं, ज़्यादा खा लेते हैं, उसके कारण जो हमारे गैस एसिडिटी के कारण जो उल्टी आता है, तो उसको हम ठीक करने के लिए भी देते हैं जो है दोस्तों इपिका। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा इफेक्टिव मेडिसिन है। आप बिल्कुल जो है फास्टेड किट में रखिए, और जब भी आपको ये शिकायत हो तो आप जरूर लीजिए। और साथ साथ आपके पास नक्स भूमिका है, आप बिल्कुल अप्लाई कीजिए, उसको लीजिए। आप 30 पोटेंसी में यूज़ कीजिए, ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अब दोस्तों, बात करते हैं जो है फिर जो कफ के लिए अचानक जो खांसी, सर्दी खांसी होता है, उसके लिए जो हम मेडिसिन यूज करते हैं। अगर वो बहुत ज़्यादा खांसी है तो हम रीमैक्स देते हैं। रीमैक्स जो है बहुत ही अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आप चाहते हैं तो आई लिंक जो है आई बटन में क्लिक करके जो मेरा कफ की जो वीडियो बना हुआ हूँ, उसको आप बिल्कुल जो है देख सकते हैं। उस पर बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन के बारे में मैंने बताया, आप जाके आई बटन को क्लिक करके बिल्कुल देख सकते हैं। तो दोस्तों, खांसी के लिए जो है रीमैक्स रखिए। अगर अचानक खांसी है तो साथों साथ जो एकोनाइट को भी लीजिए, बिल्कुल आपके पास तो है, तो आप रीमैक्स और एकोनाइट लीजिए। आप बहुत ही अच्छे काम करते हैं। अचानक जो खांसी होता है, बहुत ज़्यादा खांसी होता है, तो उस टाइम रीमैक्स जो है बहुत ही अच्छे काम करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों, अचानक से जो सर्दी होता है,
सर्दी हमारे नाक से जो बहते हैं तो बहुत ही खराब लगते हैं। तो उसके कारण जब भी कोई पेशेंट हमारे पास आते हैं तो हम मेडिसिन देते हैं आर्सेनिक आयोड। दोस्तों आर्सेनिक आयोड जो है ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आप अगर डॉक्टर है तो एक्यूट कंडीशन में आर्सेनिक आयोड दीजिए, साथों साथ तो आपके पास एकोनाइट है तो आप एकोनाइट भी दीजिए और आर्सेनिक आयोड दीजिए। बहुत ही अच्छे काम करते हैं दोस्तों आर्सेनिक आयोड और साथों साथ एकोनाइट। तो आप अगर फर्स्ट एड किट में रखें और इसको जो है आप उस पर जो है लिख लीजिए कि ये दवा जो है फीवर के लिए, ये सर्दी के लिए, ये जो सर दर्द के लिए, और जो मैंने बताया जो दोनों आप एक साथ ले सकते हैं तो उसको भी आप वहाँ पर आप लिख लीजिए कि सर दर्द के लिए भी काम करता है, फीवर के लिए काम करता है। तो उस पर जो है आप फेविगम के लिख कर पर्ची पे लिख कर आप फेविगम पे जो फेविगम के द्वारा जो उस पर चिपका लीजिए तो आपको पता चलेगा जो है कौन सी मेडिसिन कौन सी पर्पस पे यूज होता है। दोस्तों आप बात करते हैं कि अचानक से जो हमें चोट लग जाता है, गिरने से या कूदने से जो चोट लग जाता है, घर में बुजुर्ग है तो कभी भी गिर जाता है तो चोट लगते हैं, तो उसके कारण जो मेडिसिन हम यूज करते हैं वो है आर्निका। दोस्तों आर्निका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर चोट लग जाता है तो आर्निका बहुत ही फायदा। हाइपेरिकम को रखिए, हाइपेरिकम जो है ये बहुत ही अच्छे काम करते हैं। चोट लग जाता है तो आर्निका और हाइपेरिकम दोनों एक साथ दीजिए। साथों साथ घर में आपका बेलेडोना पड़ा हुआ है, आप बेलेडोना की भी 2 बूंद दीजिए, जो तुरंत से जो है आपका दर्द जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। कुछ जो है मेडिसिन मैंने बताया, आप डॉक्टर रेकोएक या WSI का लीजिए, 30 पोटेंस में लीजिए। आप घर में जो एक बॉक्स बनाइए और बॉक्स में ये सब मेडिसिन रख दीजिए। जब भी कोई जो है सर्दी की शिकायत या बुखार या जो है सर दर्द की शिकायत आप दीजिए, तुरंत से जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप इसके बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे मेरा नंबर दिए गए, आप उस पर कॉल कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो को जरूर जो है लाइक करें और इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तो आप सुस्त और मस्त रहिए।